इधर उधर भागकर अपनी जान बचा रहे थे। और फिर जैसे ही शमडोट संभला, उसने खौफनाक आवाज़ें निकालते हुए उन परिंदों को अपने मुंह से निकलने वाली खौफनाक आग के निशाने पर रख लिया था। वो मुसलसल उन पर आग बरसा रहा था और उस आग की जद में आने वाले वो बड़े और खौफनाक परिंदे जल जल कर ज़मीन पर गिर कर तड़पने लगे थे, जबकि एक तरफ अनरका उन पर बिजलियां गिराते हुए उनका सफाया करने में मसरूफ़ थी। इन परिंदों की तादाद आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगी थी। मैं हैरत से बैठा दो काली ताकतों के दरमियान होने वाली ये नाकाबिले यकीन लड़ाई देख रहा था कि अचानक हम सब अपनी अपनी जगह से उछलकर एक दूसरे पर जा गिरे। पहाड़ के अंदर जल्जले की सी कैफियत पैदा हो चुकी थी। हम बार बार इधर उधर गिर रहे थे और अपने आप को संभालने की नाकाम कोशिश कर रहे थे। ज़मीन पूरी तरह हिल रही थी, जबकि वहाँ मौजूद बड़े बड़े पत्थर इधर उधर लड़खना शुरू हो गए थे। मैंने अनरका और शमडोट को भी बुरी तरह गिरते देखा था। हालांकि वो काफ़ी बड़ा और भारी जानवर था, लेकिन ज़मीन के हिलने से वो भी अपना तवाज़ुन बरकरार ना रख पा रहा था। और फिर मैंने एक हैरत अंगेज़ मखलूक को अनरका और शमडोट की जानिब बढ़ते देखा। वो किसी तौर पर भी किसी देव से कम नहीं दिखाई दे रहा था। वो पहाड़ जितना बड़ा और काफ़ी मजबूत और ताकतवर था। उसके 4 हाथ और 4 ही टांगें थी। उसके 2 मुंह थे और सामने के 2 दांत गर्दन तक लंबे थे। आंखें काफ़ी बड़ी और पूरे चेहरे पर फैली हुई थी। गले में बेशुमार इंसानी हड्डियों की मालाएं पहन रखी थी, जबकि दोनों सरों पर एक एक सींग निकला हुआ था। हम चारों हैरत और खौफ से इस भयानक देव को देख रहे थे। वो रुक रुक कर अपना एक कदम ज़मीन पर मारते हुए आगे बढ़ रहा था और उसके हर कदम पर ज़मीन हिलने लगती और हम सब चीखते हुए अपनी जगह पर उछली जा रहे थे, जबकि अनरका और शमडोट भी अपनी जगहों पर संभल ना पा रहे थे। उस के आने से हर तरफ खामोशी छा चुकी थी। बस आवाज़ आ रही थी तो उसके कदमों की, जो वो ज़ोर से ज़मीन पर रखते हुए आगे बढ़ रहा था। और फिर वो अनरका से कुछ फासले पर आके खड़ा हो गया और अजीब अंदाज में उन दोनों को देखने लगा। जैसे ही अनरका संभली, उसने एक अजीब सा नारा लगाते हुए आसमानी बिजली उस देव की तरफ फेंकी, मगर जैसे ही वो चमकती हुई बिजली उस देव पर पड़ी, वो उसके जिस्म के साथ टकराते ही गायब हो गई। वो बार बार उस पर बिजलियों से हमले कर रही थी, मगर सब बेसुध होता नजर आ रहा था। वो शायद थक चुकी थी। वो दोनों हाथ पीछे गिरा कर खामोश खड़ी हो गई थी। और फिर अचानक शमडोट दौड़ता हुआ उस देव के सामने जाकर खड़ा हुआ और अपने मुंह से उस देव पर आग बरसाने लगा, लेकिन उसके चट्टानी जिस्म पर ज़रा बराबर भी फर्क नहीं पड़ रहा था। बल्कि वो आराम से खड़ा उसे ऐसे देख रहा था जैसे कोई छोटा सा चूहा किसी बड़े बिल्ले को डराने की कोशिश कर रहा हो। और फिर एकदम उस देव ने अपना एक हाथ आगे बढ़ाकर उसको ऐसे पकड़ लिया जैसे कोई बड़ा आदमी किसी बिल्ली की बच्चे को हाथ में उठा लेता है। वो उसके हाथों से निकलने के लिए पूरा जोर लगा रहा था। और फिर हमारे देखते ही देखते उस देव ने शमडोट का मुंह अपने बड़े से मुंह में लेकर चबा डाला और उसका धड़ अनरका के कदमों में फेंक दिया। इसकी गर्दन से काले रंग का खून किसी फव्वारे की तरह निकल रहा था और उसका बाकी का जिस्म किसी माही बेआब की तरह तड़प रहा था। हम चारों डर से सहमे ये खौफनाक मंजर देख रहे थे, जबकि अनरका खामोश खड़ी शमडोट को तड़पते हुए देख रही थी और आखिरकार उसका जिस्म ठंडा हो गया था। और इससे पहले कि देव अनरका की जानिब बढ़ता, उसने ऊंची आवाज़ में कोई अजीब किस्म के श्लोक पढ़ने शुरू कर दिए और देव के कदम अपनी जगह पर साकित हो गए थे। और फिर बलराम के चीखने की आवाज़ सुनाई दी, रुक जा अनरका, तू जितना मर्जी उस बालके को मुझसे छुपा ले, मैं उसे अवश्य ढूंढ लूँगा। मुझे उसकी आवाज़ तो सुनाई दे रही थी, मगर वो मुझे कहीं दिखाई ना दे रहा था। और फिर मैंने देखा कि ज़मीन का एक हिस्सा अपनी जगह से फट गया और अनरका ने अपना चेहरा एकदम हमारी तरफ घुमा लिया और मुझे यूँ लगा जैसे दूर से उसने आंखों ही आंखों में हमसे कुछ कहा हो। और फिर मैंने आरती और करिश्मा को उसकी तरफ दौड़ते देखा। वो दोनों तेज़ी से उसकी तरफ दौड़े जा रही थी। मैं उन्हें यूँ भागता देखकर घबरा सा गया और उनको आवाज़ें देने लगा, वापस आ जाओ, कहाँ भागे जा रही हो। मगर अर्चना ने मेरा बाजू पकड़ते हुए कहा, नहीं खान, इन्हें मत रोको, वो नहीं रुकेंगी। और फिर मेरे देखते ही देखते उन दोनों ने शिव जी का नारा लगाते हुए उस जगह छलांग लगा दी जहाँ ज़मीन फटकर अलहदा हो चुकी थी। और फिर मैंने बलराम को चिल्लाते सुना, रुक जा अनरका, मत कर ऐसा, अरे कलंकनी, बाज आ जा। जबकि अनरका मुसलसल अशरोक पड़े जा रही थी, जबकि वो खौफनाक देव अजीब आवाज़ें निकालता हुआ अपने हाथ इधर उधर हिलाई जा रहा था
और फिर मेरे देखते ही देखते अनरका ने भी भगवान शिव जी का नारा लगाया और उस जगह छलांग लगा दी जहाँ उन दो लड़कियों ने लगाई थी। छलांग लगाते ही वो गायब हो गई थी। वहाँ एक दफ़ा फिर ज़लज़ले की कैफियत शुरू हो गई। ज़मीन का वो हिस्सा जो अपनी जगह से फट कर खुल गया था वो दोबारा लरसते हुए अपनी जगह पर आकर बंद हो गया और उसके बाद बंद होते ही हर तरफ गहरा अंधेरा होने लगा। पत्थरों के लड़कने की आवाज़ से पूरा पहाड़ लरस रहा था और फिर अर्चना ने मेरा हाथ पकड़कर दौड़ लगा दी और फिर मैंने अपने पीछे एक बड़ी सी दीवार को खड़े देखा। उस दीवार की वजह से हमें पीछे कुछ न दिखाई दे रहा था। हमें बलराम के चिल्लाने की आवाज़ें आ रही थी, अनरका कलंकनी कहीं की, तेरे कारण मेरा सारा खेल चौपट हो गया। परंतु मेरा नाम भी बलराम है। मैं उस बालके का नरक तक पीछा करूँगा। मुझे आप अपने पीछे कुछ नज़र नहीं आ रहा था। हम बस आगे ही बढ़ते जा रहे थे। मेरे चारों तरफ बड़े बड़े पत्थर और छोटी छोटी गारें फैली हुई थी। अर्चना मुझे लिए इन गारों में चली जा रही थी और आखिरकार जब हम चलते चलते थक गए तो एक मुनासिब और साफ़ सुथरी जगह ढूंढकर हम वहीं बैठ गए। गार में मामूली सी रोशनी थी। मैंने उसको खामोश देखा तो उससे सवाल किया, ये सब कैसे हो गया? वो आरती और करिश्मा ने अपनी जान की बाजी क्यों लगा दी? खान जो भाग्य में लिखा हो वो के रहता है। बलराम ने एक दफ़ा फिर हमें धोखे से हरा दिया। देवी पूर्णिमा शिव जी की यात्रा पर थी और अनरका अपनी तपस्या में मगन थी, परंतु ये हमारे किसी के भी विचार में नहीं था कि बलराम इतना शक्तिशाली हो सकता है। उसने न केवल देवी का स्थान नष्ट करके रख दिया और बल्कि अनरका जैसी देवी को भी पाताल की गहराइयों में छुप जाने के लिए मजबूर कर दिया। और रही बात उन दोनों की, तो वो अनरका ही बता सकती है कि वो इन दोनों को अपने साथ क्यों ले गई। परंतु वो जाते जाते अपनी शक्ति के ज़ोर से इन पहाड़ों में ऐसा मंत्र फूंक गई है कि बलराम चाहते हुए भी हमें यहाँ ढूंढ नहीं पाएगा। बस अब हमें पूर्णिमा देवी का इंतज़ार करना है और मुझे पूरा विश्वास है कि वो देवी जी हम दोनों को अवश्य ढूंढ लेंगी। तो क्या करिश्मा और आरती जिंदा हैं? मैंने हैरत से देखते हुए उससे सवाल किया तो वो उदास लहजे में बोली, ये मैं नहीं जानती, ये तो अनरका ही जानती होगी जिसने उन दोनों को वहाँ कूद जाने को कहा था और फिर खुद भी उसमें गुम हो गई थी। भगवान ही जाने वो किस हाल में होंगी। और ये कहते ही वो अपने हाथों का तकिया बनाकर लेट गई और मैं खामोशी से इस होलनाक जंग के बारे में सोचने लगा। मुझे कभी अनरका का पलड़ा भारी नज़र आता तो कभी बलराम का। मैं सही तरीके से फैसला नहीं कर पा रहा था कि दोनों में से कौन ज़्यादा ताकतवर है और यही सोचते सोचते मैं गहरी नींद सो गया। मेरी आंख खुली तो ये देखकर मैं हैरान रह गया कि जिस जगह अर्चना लेटी थी वहाँ सिर्फ उसकी जूती पड़ी हुई थी, जबकि वो मुझे आसपास कहीं दिखाई ना दे रही थी। मैं जल्दी से उठा और इधर उधर भागते हुए उसे आवाज़ें देने लगा। जाने वो कहाँ गायब हो गई थी। मुझे उसकी फ़िक्र खाए जा रही थी। एक वही थी जो यहाँ के रास्तों से वाकिफ़ थी और मुझे तो वहाँ से निकलने का कोई रास्ता भी नहीं दिखाई दे रहा था। मैंने उससे बुलंद आवाज़ से पुकारना शुरू कर दिया और मेरी आवाज़ पहाड़ों की बुलंद दीवारों से टकरा कर मुझे ही वापस सुनाई दे रही थी। काफ़ी देर तक मैं उसे तलाश करता रहा मगर उसका कहीं कोई निशान नहीं मिल रहा था। मैं थक हार कर एक बड़े से पत्थर के किनारे बैठ गया। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि आखिर मुझे बिन बताए वो कहाँ चली गई। और फिर मेरा ध्यान उसकी जूती की तरफ चला गया कि अगर वो कहीं गई भी थी तो वो अपनी जूती क्यों वहाँ छोड़ गई। मैं इस बात के मुतालिक सोच ही रहा था कि मुझे अपने अकब में हंसने की आवाज़ सुनाई दी। मैंने फ़ौरन पलट कर देखा तो मुझे एक नहायत ही छोटे से कद का बोना नुमा इंसान पत्थरों के पीछे भागता हुआ दिखाई दिया। मैं उसे देखकर हैरत ज़दा रह गया था। वो कद में तकरीबन 2 फुट से भी कम था। मैं फ़ौरन उसके पीछे भाग खड़ा हुआ। वो तेज़ी से पत्थरों की ओट लेता हुआ भागने लगा। मैं भी तेज़ी से उसके पीछे भागने लगा। वो कमबख्त मुझे मुड़कर देखता और हंसते हुए और तेज़ी से दौड़ना शुरू कर देता। आखिरकार वो एक छोटी सी सुरंग के पास जाके रुक गया और फिर मेरी तरफ देखते हुए उस सुरंग में जा घुसा।